ये जो भेड़िए आप वीडियो में देख रहे हैं ये आज से 12,000 साल पहले विलुप्त हो चुके डायर उल्फ की एक प्रजाति है। लेकिन ये मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि आप ये जान के चौंक जाएंगे, कोलोसल बायोसाइंस बायोटेक कंपनी के साइंटिस्टों ने इनके दांत और हड्डियों के फॉसिल्स के ऊपर एक्सपेरिमेंट करके इनको फिर से जिंदा कर दिया है। और उनका कहना है कि इतिहास में विलुप्त हो चुके डायनासोर जैसे जानवरों को भी जिंदा किया जा सकता है। अगर जानकारी अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और भी ऐसे अपडेट्स के लिए।